यदि आपको फेफड़े की समस्या है तो आप R50 मेडिसिन का प्रयोग करें। अगर आपको सालों साल से अस्थमा की समस्या है और उसके कारण आपका जो फेफड़ा है बिल्कुल ही खराब हो रहा है तो आप R50 मेडिसिन का प्रयोग करें। इसके साथ ही अगर हमारा दिमाग और लीवर भी सही से अपना कार्य नहीं करता है तो भी आप R57 मेडिसिन का प्रयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज हम R57 मेडिसिन के बारे में ही बात करने वाले हैं, तो आप हमारे वीडियो में बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर प्रमोद कुमार सिंह आप सभी का मैं अपने चैनल में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, पहले हम यह जान लेते हैं कि R57 मेडिसिन कहाँ की कंपनी है और इसे कौन बनाता है। R57 मेडिसिन जर्मनी का है। यह दवा डॉक्टर रेकविस की मेडिसिन है जो कि यह जर्मन में तैयार होता है। तो सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि इस मेडिसिन का प्रयोग हम कैसे करेंगे। तो इस मेडिसिन का प्रयोग करने के लिए हमें 1 कप चौथाई सुसुम पानी लेना होगा और उसमें R50 मेडिसिन का 10 से 15 बूंद दवा डाल करके सुबह, दोपहर और शाम को लेना होगा। तो अब यह मेडिसिन फेफड़े के अलावा कहाँ कहाँ काम करता है। तो जैसे फेफड़े की जो समस्या है उसी प्रकार से यदि लीवर और दिमाग का भी समस्या है, वह जो अपना कार्य है सही ढंग से नहीं करता है, तो R50 मेडिसिन लेकर के हम उसे भी ठीक कर सकते हैं। हमारा दिमाग भी फंक्शनल कार्य करेगा और जो लीवर है यह भी अपना जो कार्य है सही प्रकार से करने लगता है। R50 मेडिसिन यदि हम प्रयोग करते हैं तो हमें कौन कौन सी बातों पे ध्यान रखना है, इसके बारे में हम जान लेते हैं। जब हम R50 मेडिसिन प्रयोग कर रहे होते हैं तो सर्वप्रथम जहां से हम लेंगे या अगल बगल के जहां भी कहीं डॉक्टर हो उससे हम सलाह ले लेंगे कि हमें इसको कैसे प्रयोग करना है। दूसरा बात यह है कि यदि आप ज्यादा मात्रा में शराब का सेवन करते हैं और जब R57 मेडिसिन प्रयोग कर रहे होते हैं तो आपको शराब का सेवन छोड़ देना चाहिए। या आप चाय के आदी हैं तो दवा लेने से 30 मिनट पहले और दवा लेने के 30 मिनट बाद चाय या कॉफ़ी का सेवन आप नहीं करेंगे। बहुत सारे ऐसे मरीज होते हैं कि मांस का सेवन करते हैं, तो हम आपसे यही कहेंगे या मेडिसिन भी आपसे यही कहती है कि R57 मेडिसिन जब भी प्रयोग करें तो आप मांस का सेवन बिल्कुल ही बंद कर दें। अब आपको बता दें कि R57 जब मेडिसिन प्रयोग करें तो उस समय अपने मुंह को अच्छे से साफ रखें। जैसे कि गंध वाला चीज 30 मिनट या 60 मिनट 1 घंटे पहले हम ऐसी गंध वाली वस्तु कुछ नहीं खाएंगे, नहीं हम बाद में खाएंगे। 1 घंटे के बाद में ही हम कुछ ले सकते हैं। अब हम जान लेते हैं कि R57 मेडिसिन को बनाने में कौन कौन से दवा का प्रयोग हुआ है और यह इन मेडिसिनों का हमारे शरीर पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो सबसे पहला मेडिसिन है आर्सेनिक आयोडेटम। आर्सेनिक आयोडेटम हमारे लंग्स के लिए, अस्थमा के लिए बहुत ही लाभकारी दवा है। यह फेफड़े के लिए टॉनिक के रूप में
कार्य करता है। दूसरा मेडिसिन है कैलकेरिया कार। यदि हमारे फेफड़े की समस्या बहुत ही लंबे समय से है तो जब हम R57 के माध्यम से कैलकेरिया कार्ब का सेवन करते हैं तो यह समस्या हमारी बिल्कुल ही दूर हो जाता है। तीसरा मेडिसिन है लाइकोपोडियम क्लाइवेटम। अगर आप सही ढंग से श्वास नहीं ले पाते हैं, आपको बहुत सांस लेने के लिए जोर लगाना पड़ता है, फिर भी हमारे शरीर को जितनी ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है उतनी पूरा नहीं हो पाता है, तो उस स्थिति में लाइकोपोडियम हमारे शरीर को ऑक्सीजन की मात्रा पूर्ति करने में हर तरह से सहायता करता है। चौथा मेडिसिन है साइलेशिया। अगर फेफड़े की समस्या हो गई है, फेफड़े सही प्रकार से कार्य नहीं कर रहे हैं, तो यह साइलेशिया बहुत ही अच्छा काम करता है। अगला मेडिसिन है ट्यूकुरियम। यदि फेफड़े में ट्यूमर हो गया है और लंग्स बहुत ही कमजोर हो गई है, जिसके कारण हम श्वास सही ढंग से नहीं ले पाते हैं, तो उस स्थिति में हम R50 मेडिसिन प्रयोग करते हैं तो यह समस्या हमारा दूर हो जाती। अब बात रहा कि हम यह मेडिसिन कहाँ से लेंगे, यह कहाँ मिलेगा, तो आप किसी भी होम्योपैथ मेडिकल से जा कर के इस मेडिसिन को ले सकते हैं। अभी इस मेडिसिन का दाम 257 रुपया है। इस मेडिसिन का इतना अच्छा फंक्शन हमारे फेफड़े पर होता है कि इस मेडिसिन को अस्क्रोसम पल्मोनरी टॉनिक के नाम से भी हम लोग जानते हैं। तो दोस्तों, यह श्वास संबंधी वीडियो मेरा कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप जरूर बताना, या इसके बारे में और भी आपको कुछ पूछना है तो हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से ही पूछ सकते हैं। मैं आपको भरपूर कोशिश करूंगा कि आपका जवाब मैं जरूर दूं। तो यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को भी टच कर दें, ताकि जो भी स्वास्थ्य संबंधी वीडियो मैं यूट्यूब पर अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको जरूर मिले। फिर हम आप लोगों से ऐसे ही स्वास्थ्य से भरी एक वीडियो लेकर के मिलूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।